प्यार पे लिखते लिखते न जाने कब जिंदगी और सपनों पे लिखने लगी। प्यार पे लिखते लिखते न जाने कब जिंदगी और सपनों पे लिखने लगी। DDLJ की दीवानी वो न जाने कब मर्दानी देखने लगी। सो गाइज, आज का मेरा ये टॉपिक उन सभी लोगों के लिए है और उन सभी लड़कियों के लिए है जो बहुत चेंज हो गए हैं, जिनका अप्रोच अपनी लाइफ के टूवर्ड्स चेंज हुआ है, एक सॉफ्ट सेंसिटिव इंसान से बहुत ही जो टफ हो गए हैं उनके लिए है। सो शुरू करूँगी। प्यार पे लिखते लिखते न जाने कब जिंदगी और सपनों पे लिखने लगी। DDLJ की दीवानी वो न जाने कब मर्दानी देखने लगी। हमेशा अपने दिल की सुनने वाली, हमेशा अपने दिल की सुनने वाली वो नाजुक सी लड़की आज इस मुट्ठी जितने दिल को भी अपनी मुट्ठी में रखने लगी। हाँ, वो भोली सी लड़की दुनिया के रंग में रंगने लगी। टूटे रिश्ते संभालती थी वो, टूटे रिश्ते संभालती थी वो, न जाने कब बिखरे अल्फाज समेटने लगी। अपनों के साथ बैठकर गप्पे लड़ाने वाली न जाने कब इन मुशायरों में बैठने लगी। हर किसी को वफाओं के पाठ पढ़ाती वो लव गुरु सी लड़की आज बहुतों के लिए बेवफाई की मिसाल होने लगी। वो भोली सी लड़की दुनिया के रंग में रंगने लगी। अरिजीत के गानों से कटती थी रात उसकी न जाने कब वो रॉक म्यूजिक सुनने लगी। सबके लिए हर वक्त हाजिर रहने वाली लेट रिप्लाइज के फंडे भी खूब अच्छे से समझने लगी। अपना हर दर्द सीने में छुपाए रखती वो अकेली रहने वाली लड़की उन्हें बयां करने आज इंस्टा स्टोरीज भी रखने लगी। वो भोली सी लड़की दुनिया के रंग में रंगने लगी। दुल्हन बनने के सपने देखती थी वो अब लाल जोड़े को भी कफन समझने लगी। दुल्हन बनने के सपने देखती थी वो अब लाल जोड़े को भी कफन समझने लगी। सुरमे से भरी उसकी सच्ची आंखें न जाने कब आंसुओं से सवरने लगी। दुपट्टा ओढ़ती पायल पहनती झुमके सजाती वो लड़कियों जैसी लड़की न जाने कब झल्ली टॉम बॉय कहलाने लगी। वो भोली सी लड़की दुनिया के रंग में रंगने लगी। बेहिसाब थी जो रिश्ते निभाने में आज अपने किए हर एहसान को गिनाने लगी। क्या प्यार क्या दोस्ती वो हर रिश्ते की अहमियत खोने लगी। अपने दोस्तों के साथ चिल करती वो बिंदास रहने वाली लड़की आज सबको अरसों बाद मिलने लगी। हाँ, वो भोली सी लड़की आखिर दुनिया के रंग में रंगने ही लगी। हाँ, वो भोली सी लड़की आखिर दुनिया के रंग में रंगने ही लगी। बदलाव ज़रूरी था तो वो बदलने लगी। बदलाव ज़रूरी था तो वो बदलने लगी।